अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो हमारे पास मोबाइल है ये है qmobile G9 Pro। तो इसको जो है स्पीकर का मसला है। इसका स्पीकर जो है हमने डालना है। अब देखते हैं इसका क्या है जो स्पीकर में ये नहीं चल रहा। इसका जो स्पीकर चेंज करने का तरीका है वो आप सेट को खोलना तो जानते ही होंगे। तो ये हैं हमारे पास स्पीकर्स। आप इनमें से आप जो भी सिलेक्ट करना चाहें वो निकाल लें और इसके बाद चेंज कर दें। ये हम स्पीकर निकाल रहे हैं न्यू वाला। तो ये देखें, इसकी जो तार है वो थोड़ी लंबी है, तो लिहाजा हम इसको सारे सर्किट को खोलेंगे। ये जो क्यू का मोनोग्राम है इसको उखाड़ना होता है ताकि इसका सर्किट जो है आसानी से बाहर निकल सके। ऐसे जो है सर्किट को बाहर निकालें। तो ये जो है ऐसे हम इसका स्पीकर चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह जोड़ लगाने के बाद आपने इसका स्पीकर हमने चेंज कर लिया। ये तरीका है स्पीकर चेंज करने का। तो इसके बाद जो भी होगा हम आपको वीडियो सेंड करते रहें। आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू वॉच्ड।